જૂનાગઢના માંગરોળ પંથકમાં ફરી વાતાવરણમાં પલટો આવ્યો છે માંગરોળ બંદર પર ફરીવાર ત્રણ નંબરનું સિગ્નલ લગાડવામાં આવ્યું છે ચાલુ સિઝનમાં સતત સાતમી વખત આ ત્રણ નંબરનું સિગ્નલ લગાડવામાં આવ્યું છે માછીમારોને દરિયો ન ખેડવા ચેતવણી આપવામાં આવી છે ચાલુ સિઝનમાં માત્ર એક જ વખત ફિશિંગ કરી શક્યા છે માછીમારોને આર્થિક રીતે ખૂબ જ મોટું નુકસાન થઈ રહ્યું છે નુકસાની સામે આર્થિક સહાય પેકેજની જાહેરાતની અહીંયા માંગ કરવામાં આવી છે हाँ मांगरोड बंदर पर सात बार तीन नंबर का सिग्नल लगा है उसके वापस बोट बुलाने का बोला है वापस बुलाया है तो सात बार वापस बुलाने से एक बोट को कम से कम पचास हज़ार से लाख रुपया तक का खर्चा आता है तो वो खर्चा बहुत महंगा पड़ जाता है डर फिशरमैन को तो उसके लिए सरकार जो जब अभी धरती पुत्र के लिए कुछ ना कुछ आयोजन किया है वैसे हमारा सागर पुत्र का भी कोई आयोजन करके हमारे को भी जो पैकेज मिले ऐसे आप मीडिया के माध्यम से मेरे आ, मैं मैं मेरे आपको बिनती करता हूँ सरकार तक आप हमारी बात पहुंचाए और उसके ऊपर ध्यान दें। बारिश में और में साइक्लोन की वजह से फिशरमैनों को सरकार की सूचना की वजह से वापस आना पड़ा है और उसकी वजह से राशन का बहुत लंबा खर्चा हुआ है डीजल का ईंधन जल गया है उसका खर्चा हुआ है आइस ब्लॉक जो है वो पिघल गए हैं बहुत सारी मछली भी सड़ चुकी है तो बोट जब अंदर आई है बंदरगाह में तो वहां भी टकरा टकरा के बोट में पचास हजार से डेढ़ लाख का नुकसान हो चुका है फाइबर ग्लास टूट गया है लकड़ी टूट गई है बाकी सब एंगल टूट गए ऐसा बहुत सारी बोटों में हुआ है तो ये भी बहुत बड़ा नुकसान है तो मछुआरों को गवर्नमेंट की तरफ से डिजास्टर मैनेजमेंट के हिसाब से नुकसान देना चाहिए जैसे हमारे किसान भाइयों को देता है